So for that purpose, I would like to invite Chairman Rifa International, Professor Dr. Mudassar Ahmed. Please all rise for Chairman Rifa International. Bismillah ar-Rahman. Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin aleem. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم صدق الله مولانا العظيم محترم ڈائریکٹر کیمپس ارشد جاوید صاحب اعجاز صاحب پرنسپل کمپیوٹنگ کالج رفا یونیورسٹی شہزاد اکبر صاحب ڈاکٹر رضوان صاحب ڈاکٹر امجد صاحب بیٹھے ہیں کہ امجد صاحب اور شعبہ زالوجی سے محترمہ ڈاکٹر نورین صاحبہ جو اپنی کلاس کو یہاں لے کے آئی ہیں ان کا ذکر نہیں ہو رہا تھا تو اس لیے میں نے کہا ہاں جی زالوجی کے کتنے طلبہ و طالبات بیٹھے ہیں دیکھو جی یہ تو جناب ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کی اس تقریب میں سچی بات یہ ہے کہ یہ یکجہتی فلسطین کے حوالے سے فنکشن تھا آپ کو کیسا لگا اچھا لگا مجھے بھی بہت اچھا لگا اپنی بیٹیوں کی کے جذبات دیکھ کر عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے بچیوں کو کیا پتہ ان کی تو وہ نہ اس طرح کی معلومات ہیں نہ اس طرح کا ان کا ذوق ہے نہ ان کو پتہ ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے لیکن ایسا نہیں ہے وہ جانتی ہیں کہ مائیں اور ان کے بچے کس طرح سے ظلم کا شکار ہو رہے ہیں جس کا ذکر ہم نہیں کر رہے ہیں بچوں کی شہادتوں کا ذکر کر رہے ہیں ماؤں کا ذکر کر رہے ہیں بوڑھوں کا ذکر کر رہے ہیں ایک اور بڑی قربانی اللہ تعالیٰ نے ان سے لی ہے ان کے گھروں کا مسمار کر دیا غزہ اس وقت کچرے کا اور پتھر کا ایک شہر ہے جو گر گیا ہے سارا آپ کے سامنے آپ دیکھتے ہیں کوئی گھر سلامت نہیں بچا جب گھر نہیں بچا تو گھر کا ساز و سامان بھی نہیں بچا جب ساز و سامان نہیں بچا تو وہاں برتن پانی بستر کچھ بھی نہیں بچا ہر چیز ملبے کا ایک ڈھیر ہے کچرے کا ایک ڈھیر ہے گھر کے اندر فوتگی ہو جانا افسوس کا تکلیف کا باعث ہوتی ہے لیکن اس کو دفن کر کے ہم افسوس کر کے اس کے لیے دعائیں کر کے آ جاتے ہیں لیکن گھر موجود ہوتا ہے اب باپ بھی گیا ماں بھی گئی یا بچے گئے بیٹیاں گئیں بیٹا گیا اس کے ساتھ گھر بھی نہیں ہے اس وقت کھلے آسمان کے نیچے 20 لاکھ کی آبادی شہر سے باہر کیونکہ شہر کے اندر تو حالات ہی کوئی نہیں کوئی مکان اگر بچ گیا ہے تو اسرائیل کے ٹینک اور توپ اور جہاز ابھی بھی اس پہ شیل کر رہے ہیں شیلنگ کر رہے ہیں ان کے اسپتالوں پر سکول تباہ ہو گئے ہیں یونیورسٹیاں تباہ ہو گئی ہیں جو ہم ماس کا یعنی غزہ کا وزیر اعظم ہے اسماعیل ہانیہ جو قطر میں ٹھہرا ہوا ہے اس کی پوتی بھی آپ نے سنا کہ کل وہ بھی شہید ہو گئی ہے جو غزہ یونیورسٹی کی طالبہ تھی غزہ ایک چھوٹی سی بستی ہے جس میں 2006 میں الیکشن ہوئے تو حماس پوری طرح سے سویپ کر گیا مقابلے میں کوئی نہیں بچا ساری غزہ کو سزا ہی اس بات کی دی جا رہی ہے کہ آپ نے حماس کو اپنی حکومت کیوں دی ہے حماس جس کی فوج کا نام کوئی بتا سکتا ہے القسام یہ حماس کی فوج کا نام ہے ایک جہاد اسلامی کے نام سے اس کا گروپ ہے ایک قاسم کے نام سے یعنی جیسے برگیڈ ہوتے ہیں مختلف یہ ایسے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں چلیں میں آپ کو کچھ باتیں سناتا ہوں
एक तो मुझे वहाँ जेहन में बड़ी बातें आ रही थी जेहन में कि ये सुनाऊँ ये बताऊँ ये करूँ, तो जो अल्लाह को मंजूर होगा वो बातें मैं आप तक पहुँचा पाऊँगा। इन्होंने जो अपनी बटालियन बनाई हैं और सफ़े अव्वल सफ़े दोम और सफ़े सोम जो बना रखी है अपनी फ़ौज की, हमास ने, इसराइल कहता है हमास को हुकूमत अब मैं नहीं दे सकता। मुझे पहली सफ की क्या शरायत है, आपने साथ साथ अपने मुल्क की और इस्लामी ममालक का भी तज़िया करते जाना है। क्यों ये थोड़े से लोग सारी बातिल कुव्वतों पर भारी हैं? मैं चाहता था कि अबू वैदा का लेक्चर भी यहाँ सुनाया जाता जो इनकी कमांडर है इनका, लेकिन वो उसको नहीं सुनाया गया। पहली सफ में या सफ़े अव्वल जिसको आप कह रहे हैं उसमें सिर्फ फाज़े कुरान शामिल हो सकते हैं, और फाज़े कुरान भी वो जिनकी जिंदगी में कभी नमाज ना कज़ा हुई, ये इनका ब्रिगेड अव्वल है। और आपने देखा कि उसमें से फिर आगे इन्होंने 1200 अफराद का चुनाव किया जिनकी तहज्जुद भी ना कज़ा हुई हो। वो 1200 किधर गए थे भला, पता है किसी को? पहला हमला जो इन्होंने किया था वो हमला कैसे किया था, क्योंकि ये एक जेल है, गजा के चारों तरफ इसराइल ने दीवार खींची हुई है, ये पता है आपको, 20 फुट ऊंची, वहां से कोई रास्ता गुजरने का नहीं है। तो ये इन्होंने जो हमास ने अपनी फौज को इसराइल के साथ हमले के लिए भेजना था, तो वो कैसे भेजा है किसी को पता, क्योंकि बाहर तो दीवार थी, कैसे बाहर भेजा? गुब्बारों के जरिए से, गुब्बारे देखे आपने हवा में उड़ते हुए, वही हमला था। और उस हमले की वजह क्या थी? कुछ लोग कहते हैं जी हमला क्यों किया था, ओ भाई आपके कुदस के अंदर नमाज पढ़ने पर पाबंदी लगा दी गई, आपके मस्जिद अक्सा में जाने की पाबंदी लगा दी गई, जो नमाज पढ़ता था वहां उसकी पहंडी लगती थी। 13,000 बंदा मुजाहिदीन नहीं, आम मुसलमानों का, उसमें मुजाहिदीन भी ये इनकी फौज के सिपाही भी शामिल होंगे, वो इनकी जेलों में बंद है। और ये 2008 में इसी तरह के एक झड़प में जो मुआहदा हुआ था कि फलस्तीन की ये दीवार खत्म कर दी जाएगी, मुसलमानों को आजादाना मस्जिद में इबादत की इजाजत होगी, रसूलुल्लाह सल्लम की शान में तोहीन नहीं की जाएगी, ये तीन शरायत पे जंग बंद हो गई थी 2008 में। इसकी इन्होंने खिलाफ वर्जी की, फिर एक मार्का हुआ 2014 में जो 53 दिन जारी रहा, फिर बैनुल अक्वामी ताकतों ने शामिल होकर तो जंग बंदी कराई कि अब इसराइल मुआहदे की पाबंदी करेगा, लेकिन उसके बाद भी आज तक इसने मुआहदे की पाबंदी नहीं की, बल्कि करता यह है कि रसूलुल्लाह सल्लम की शान में इसके सिपाही जो हैं इसराइल के वो गुस्ताखी करते हैं, और जो तो सर नीचे करके चुप कर जाता है, सुन लेता है गालियां, या मस्जिद अक्सा से निकाल दिया जाता है और वो चुप करके चला जाता है, उसको कहते हैं ठीक है चलो, जो आगे से कहते हैं कि आप ऐसा ना करें उसको अरेस्ट कर लेते हैं, यानी इसके अंदर अभी गैरत मौजूद है। वो गैरत और हमीयत जो इस्लाम के लिए, कुरान के लिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए, मस्जिद अक्सा के लिए अगर किसी के अंदर मौजूद हो तो वो उसको पकड़ के अपनी जेलों में बंद कर, और जेलें ऐसी कि 4x4 के कमरे में रखता है 10-10 लोगों, ना वो खड़े हो सकते हैं, ना सो सकते हैं, ना आराम कर सकते हैं, और गिलाजत भी उसके अंदर उनकी अपनी भी मौजूद होती है। इतनी अजियत तारीख इंसानी में फिरौन से लेकर नमरूद तक और का किसी तारीख के अंदर इतनी अजियत वाले सेल जितने इसराइल के हैं इतने तारीख इंसानी ने अपनी नजरों से नहीं देखे। ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो इंसानी हकूक के इस वक्त मामे बनते हैं, भूल जाए कि कोई यूनाइटेड नेशन है, भूल जाए कि कोई इंसानी हकूक के ये चैंपियन है, ये बदमाश है परले दर्जे के, ये कुत्ते की जो बात करेंगे जो उसको किसने मार दिया है, लेकिन फलस्तीन, अफगानिस्तान, इराक और शाम के अंदर जो खुद इन्होंने करोड़ों इंसानों को मार दिया है, वहां किसी इंसानी हकूक का इन्होंने ख्याल नहीं रखा।
तो हमास ने इसके लिए प्लानिंग की। ये भी सुन लें, जो बहुत कम आपको बताए, ये अहमद यासीन एक फर्द थे जिनका कहना है, जो तारीख की किताबों ने लिख दिया है, वो कहता है कि जब हम मैं बच्चा था तो हम सुनते थे कि सारा अरब और सारे मुसलमान आजाद हैं, सिर्फ हम फलस्तीनी गुलाम हैं। बड़ा होकर मुझे पता चला है कि सारा अरब गुलाम है, सारे मुसलमान गुलाम हैं, सिर्फ गजा आजाद है। यार इस पे गौर तो कर, इस वक्त कौन गुलाम है और कौन आजाद है? आजाद लड़ सकता है, आजाद आजाद सोच सकता है, आजाद कुफर की ताकत को बड़ा नहीं समझता, गुलाम अपने आका को बड़ा समझता है, गुलाम आका से डरता है, गुलाम आका की ख्वाहिश के मुताबिक काम करता है, उसके खिलाफ नहीं करता। अब आप बताएं कि गुलाम कौन है और आजाद कौन है? क्यों नहीं? हम ज्यादा गुलाम हैं या गजा ज्यादा गुलाम है? जिसका जिस्म तो गुलाम है लेकिन उसकी फिक्र आजाद है, उसकी सोच आजाद है, वो कुफर को कुफर समझता है, वो बातिल को बातिल समझता है और उसके साथ लड़ने के लिए तैयार है। और जो आजाद अपने आप को कहते हैं, उनकी सोच, उनका जिस्म तो बज़ाहिर आजाद है, वो भी अब ज्यादा नजर नहीं आता आजाद, लेकिन उनकी सोच गुलाम है, उनकी फिक्र गुलाम है और वो आका के इतने पाबंद हैं कि उसकी मर्जी के खिलाफ बयान तक नहीं देते। जो हाफिज साहब ने वो बयान देता है उनके कर, क्यों जी? हाफिज साहब का बयान आया कोई कि खबरदार हम भी एटमी ताकत हैं, वो आया बयान? गुलाम आका की मर्जी के खिलाफ बयान नहीं देते, उतना ही बयान देते हैं जितना इजाजत हो। और वो इजाजत कितनी है? हम फलस्तीन की अखलाकी हमायत जारी रखेंगे, ऐसे ही है। अच्छा, कौम उम्मत पूरी 2 अरब इंसान मुसलमान एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये जद्दा के अंदर जो 57 इस्लामी ममालक के सरबराहों का इजलास हो रहा है, ला भाई होन इसराइल दी खैर नहीं, क्यों जी? होना ने उत्ते जाके की था, चरगे शरगे उड़ाए ने, खादा पीता बहुत कुछ, और उसके बाद कहा है कि गजा के अंदर जो जुल्म हो रहा है, जो बच्चों और बड़ों को कत्ल किया जा रहा है, जो उनकी आबादियों को कचरा बनाया जा रहा है, इस सब को बचाने की जिम्मेदारी जुमला तो पूरा कर सलामती काउंसिल की है, उस यूनाइटेड नेशन की है, जिस यूनाइटेड नेशन का यहां कई दफा तस्करा आया है कि उन्होंने इसराइल के वजूद को मुतफिका तौर पर तस्लीम किया। मुसलमानों ने तो तस्लीम नहीं किया, ये अमेरिका और बरतानिया ने दूसरी जंग अजीम के बाद वादे के मुताबिक, चूंकि इसराइलियों ने, यहूदियों ने अमेरिका को और बरतानिया, जो ये आपको पता है जर्मन और जापान और रशिया ये एक तरफ थे और ये अमेरिका और बरतानिया, इनके आपस में जंग हुई और उस जंग में यहूदियों ने बहुत बड़ा फंड दिया था इस वादे पर कि जब आप जीत जाएं तो टर्की, चूंकि जापान और रशिया के साथ था, खिलाफत उस्मानिया, ये सारे एक ही मुल्क था, खिलाफत उस्मानिया के मातहत थी, तो खिलाफत उस्मानिया अगर हार जाती है, मुसलमानों की खिलाफत खत्म हो जाती है, तो आप हमें फलस्तीन का इलाका दिलवाएंगे बतौर मुल्क। तो ऐसा हुआ, ये हार रहे थे, बरतानिया हार रहा था, अमेरिका हार रहा था, लड़ना इनको शुरू से नहीं आता, ये हमेशा साजिशों के जरिए और टेक्नोलॉजी के सहारे लड़ते हैं। बिल आखिर जब ये पूरी तरह इसने सोचा कि हम खत्म हो रहे हैं, तो इसने हिरोशिमा और नागासाकी पे हमला कर दिया, एटम बम गिरा दिए। किसने किसने गिराए थे ये हम नहीं समझ, पता ही नहीं। ये इंसानियत को किसने तबाह किया एटमों के साथ?
अमेरिका ने, तो हम भी अगर कभी कोई शिकायत करनी हो तो हम इसराइल का नाम ले देते। ओ भाई, जब बाप मौजूद हो तो उसकी नाजायज औलाद का जिक्र नहीं करते। ये नाजायज औलाद है अमेरिका की कि जंग से फतह होने के बाद जब जापान के दो बड़े शहर, आबादी वाले दो बड़े शहर तबाह हो गए, तो उसकी फौज ने लड़ने से इनकार कर दिया। उसने कहा हूं लड़ने का क्यों फायदा, लिहाजा इनको बज़ाहिर फतह हासिल हो गई तो टर्की की खिलाफत भी खत्म हो गई, इस पर कब्जा हो गया उन रियासतों पर, उन हुकूमतों पर। तो बरतानिया और अमेरिका ने इसराइल, 1947 से पहले दुनिया के नक्शे पर कोई इसराइल नामी रियासत नहीं है। ये कुछ लोग कहते हैं जी कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से फलस्तीन आए थे तो उस वक्त से ये इनका मुल्क। ओ भाई, इनसे तो मुल्क ईसाइयों ने छीन लिया था। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मुखालिफत की और इन्होंने फांसी पर चढ़ाने की कोशिश की, अगली कहानी बताए, अल्लाह ने उनको उठा लिया, सुना हुआ है। तो उस वक्त ईसाइयों और यहूदियों की आपस में जंग के नतीजे में अल्लाह ने ईसाइयों को बर्तरी दी, बाद में लोगों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मान लिया और उसके नतीजे में ईसाइयों ने इस सारे इलाके पर कब्जा कर लिया। और ये तवील अरसा हजरत ईसा के बाद इन्हीं के पास रहा है, ईसाइयों के पास, यहूदियों की उसमें न होने के बराबर कुछ लोग थे, बाकी बैरून मुल्क भाग गए थे। और ये बैतुल मकदस किन के पास रहा? ईसाइयों के पास। इनका कहां से आ गया? ये तो वो लोग हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस शहर पर हमला करें और शहर अल्लाह ताला आपको दे देगा। इन्होंने क्या किया था? हमला करने से इनकार कर दिया था। अंबिया के ये कातिल हैं, ये वो कौम है जिसने बहुत ज्यादा अंबिया को कत्ल किया, शहीद किया, जिसके नतीजे में अल्लाह ने इनसे इमामत और हुकूमत और रियासत छीन ली। और कुरान कहता है कि अब क़यामत तक इनको कभी हुकूमत नहीं मिल सकती, रियासत नहीं मिल सकती, सिवाय इसके ही कुरान पढ़े। लिहाजा हम कैसे तस्लीम कर ले? कुरान ने इनकी रियासत को तस्लीम नहीं किया सिवाय उसके कि किसी और बड़ी रियासत के जेरे साया ये अपनी हुकूमत बना ले। तो अब उनकी किसके जेरे साया है? अमेरिका के जेरे साया है। तो कुरान ने भी इसको तस्लीम नहीं किया, हम भी इसको तस्लीम नहीं करते। तो हमास ने ये प्लान किया, ये 1960-65 की दहाई है, उसके सरबरा अहमद यासीन थे जो खुद भी टांगों से मजूर थे, कुर्सी पे बैठे रहते थे और इसी जो पहली झड़पें हैं उनके अंदर उनकी ये टांगे शहीद हुई। तो उन्होंने खालिस्तन, ये जो एक इधर नौजवान ने तकरीर किया, मैं उसको अप्रिशिएट करूंगा, जिसने कहा है कि ये मैनुअल यूजर को हमने प्रॉपर इस्तेमाल करना छोड़ दिया, यानी कुरान और हदीस जो हमारे पास मौजूद थी जिसको देखकर हमने चलना था, उस किताब और हदीस को हमने छोड़ दिया। तो अहमद यासीन ने इसी किताब और सुन्नत के मुताबिक एक नस्ल तैयार करने की कोशिश की कि कोई इसके अलावा चारा नहीं है, कि एक ऐसी नस्ल तैयार की जाए जिसके नतीजे में हम इसका मुकाबला करें। वो इकबाल कहते हैं ना, फिजाए बद्र पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को, उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी। तो यासीन, अहमद यासीन कहने लगे थे फिजाए बद्र मैं पैदा करना चाहता हूं, ऐसी नस्ल तैयार करना चाहता हूं, लिहाजा जो उसके रास्ते में जो हुकूमत या जो लोग रुकावट थे, 2006 के इलेक्शन के अंदर हमास के पास हुकूमत भी आ गई, लिहाजा इन्होंने अपने तलबा, अपने मदारस, अपनी यूनिवर्सिटीज, अपने कॉलेजेस के अंदर ऐसा निसाब बनाया। आप हैरान होंगे कि ये सॉरी फौज हाफिज कैसे हो सकती है? ओ भाई, जब उनके निसाब के अंदर ये चीज शामिल है, आपने देखा होगा कि एक छोटा सा बच्चा जिनका घर गिर गया है, सारा कचरा हो गया, उस कचरे के ऊपर बैठकर वो तिलावत कर रहा है और वो पढ़ रहा है वाला नब्लुवन्नकुम बिशयइन मिनल खौफि वल जुअ वल अक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुसि वस समरात वबशरिस साबिरीन। मेरे बच्चों का इसका तर्जमा नहीं आता,
क्योंकि वो अरबी हैं, वो इसका तर्जमा जानते हैं, वो हालात के मुताबिक पढ़ रहा है। वला नब्लुवन्नकुम, कोई बात नहीं, अल्लाह तुम्हें आजमाएगा खौफ से, और खौफ इसराइल मौजूद है जब सारी रात बमबारी हो रही। वलजू, भूख से, इस वक्त आपको पता है कि पानी, बिजली और खाना कोई चीज उनके पास नहीं। वलजू है, नक्स मिनल अम्वाल, मालों के जाया होने से अल्लाह आपको आजमाएगा। वस्समरात, तुम्हारे फल आपसे छीन लिए जाएंगे और तुम्हारा जानों का भी नुकसान होगा। लेकिन सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है, वो बच्चा ये कुरान पढ़ रहा है। तो हमास ने इसका एहतमाम किया कि अपनी बच्चियों, अपने बेटों और अपने लोगों की इस तरह से तरबियत करे कि वो कुफर का मुकाबला फिजाए बदर की तरह दोबारा कर सके। अब आप देखते हैं कि इसराइल की रोज धमकियां आती हैं कि गजा छोड़ दें, कोई जा रहा है? उधर ही बैठे हैं, उनके बड़े बूढ़ों पर भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वरना तो उनको भाग जाना चाहिए था। और जो शहीद हो रहे हैं वो भी शहादत के वक्त भी अल्लाह ही को याद कर रहे हैं, अल्लाह से शिकवे नहीं कर रहे। क्यों जी, शिकवा करते हुए किसी ने आप देखा है पूरे सोशल मीडिया क्या कह रहे होते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ बता, एक बूढ़ा जिसकी सारी फैमिली शहीद हो गई है, वो अपने उन बच्चों और बच्चियों की लाशें सामने रख कर कह रहा है, मेरे बच्चों, मेरी बेटियों, अल्लाह के पास जाना और अल्लाह के रसूल को बताना। कि जब हम सब लोग मर रहे थे, शहीद हो रहे थे, हमारे घर गिर गए थे, गिरा दिए गए थे, तो 57 इस्लामी मुल्क में से किसी ने हमारा साथ ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल को बताना। और अब अगर अल्लाह अबाबील भेजेगा तो हमारे ऊपर भेजेगा या इसराइल के ऊपर भेजेगा? अगर ये शिकायत अल्लाह ताला सुनकर अजाब नाजल करेगा। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं जी अजाब, वो मैं कहता हूं कि ये हमारे ऊपर अजाब आया हुआ है, अजाब आना नहीं, अजाब आया हुआ है। उन हुक्मरानों की सूरत में जो हमारी नस्लों को मुसलमानों की बजाय यहूदी और ईसाई बना रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया ना, ये वालदैन हैं। हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है और फितरत इंसान की इस्लाम है, ये उनके वालदैन हैं जो उनको यहूदी और नसरानी बना देते हैं। यानी अल्लाह ने तो मुसलमान पैदा किया, और वालदैन कौन कौन से होते हैं? और नवाज शरीफ सारे अब्बा कहते हैं कि नहीं मुस्लिम लिखिए, हैं कुछ इमरान खान कहते हैं, कुछ जरदारी साहब न अपना बाप कहते हैं, तो वो बाप उनको क्या कर रहे हैं? उनको यहूदी और नसरानी बना रहे हैं। हमारे तालीमी इदारों के अंदर ये आपकी खुशबख्ती कह लें, कुछ इसको कमबख्ती कहते हैं कि वो रिफा में आ गए, जहां उनको अल्लाह की तरफ बुलाते हैं, रसूल की तरफ बुलाते हैं। मेरे भाई अरशद जावेद साहब कल डायरेक्टर कैंपस इस्लामाबाद में एक मीटिंग थी, तो मुझे जो उसकी रिपोर्ट मिली है, हमारे चांसलर, उनका नाम है हसन साहब, ने अपनी तकरीर में जहां सारी यूनिवर्सिटियों के डीन और डायरेक्टर बैठे हुए थे, बड़ी हाई लेवल मीटिंग थी, उसमें उन्होंने कहा है कि ये फंक्शन करना, रैली निकाल लेना, ये फंड इकट्ठे कर लेना, अपने डीन्स को और डायरेक्टर्स को उन्होंने कहा है, ये काफी नहीं है। आप समझते हैं बड़ा काम कर रहे हैं, आप फलस्तीन के साथ जब जेती का अशरा मना रहे, ये बड़ा काम है। क्या ठीक है, अच्छा काम है, इससे आगे करने की कुछ जरूरत है। और उन्होंने कहा वो क्या है जो आगे करना है? फंड्स भी इकट्ठे करें, ठीक है, रैलियां निकालें, अच्छी बात है, अपना वजन मुजाहिदों के और फलस्तीनियों के पलड़े में डालें, अच्छी बात है, लेकिन उन्होंने कहा ये काफी नहीं है। चांसलर होता है जिसने इदारा बनाया है और वो चाहता है कि उसकी पॉलिसी उसमें नाफिज हो, यही है ना, इसीलिए बनाया जाता है। कहते हैं ये काफी नहीं,
काफी यह है कि वह वैसी नस्ल तैयार की जाए जैसी गजा में हमास ने तैयार की है।